प्यारे दोस्तों, बाज़ लोगों को सांस की तकलीफ़ों की एलर्जी होती है, यानी उनको नज़ला ज़ुकाम लग जाता है, छींकें आना शुरू हो जाती हैं, उसके बाद दमा हो जाता है, सांस में दिक्कत होती है और कुछ साइनोसाइटिस का मसला होता है। प्यारे दोस्तों, ऐसी सूरत में होम्योपैथिक मेडिसन हिस्टामाइनम 200 ताकत में आपकी मदद कर सकती है। इस दवा को आप 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। शदीद हालतों में इसको बार बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको 15 दिन मुसलसल इस्तेमाल करें। अगर आपको अच्छा आराम लगे तो इसको 1-2 माह मुसलसल इस्तेमाल करें। अल्लाह के फजल से आपको ये सांस की एलर्जी का मसला बिल्कुल ठीक हो जाएगा।